सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं। कालीन भैया, कोडीन भैया, जितने लोग हैं उन सब पे बुलडोजर चलना चाहिए। जो कोडीन कफ सिरप का दोषी होगा उसे उल्टा लटका के सीधा किया जाए। कफ सिरप कांड का कालीन भैया कौन? अवध की गद्दी जाति के नाम पर या काम पर? प्रदेश अध्यक्ष के रूप में 5 बार के को आपने राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया और 7 बार के सांसद को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया। बताओ पीडीए का कितना बड़ा अपमान किया इन्होंने। 325 से भी अधिक सीटें जीत करके समाजवादी पार्टी के फर्जी पीडीए की धज्जियां उड़ा देने का संकल्प लेकर के आज आप सब यहां से जाएंगे। क्या कोडीन तय करेगी यूपी की चुनावी किस्मत या कुर्मी कार्ड से होगा पॉलिटिक्स का पंचनामा? यूपी का मिर्जापुर अध्याय।